मैकबरी एक्सटी साइरप, जो अभी बार बार मौसम बदलने के कारण जो खांसी ठीक नहीं हो रही है, जो कफ बाहर नहीं आ रहा है, वो बहुत ज़्यादा पेशेंट परेशान हो रहे हैं, उनके लिए है। इसके अंदर टर्बुटालिन है, अम्ब्रोक्सोल एंड गवापेंसिन है। ये दोनों कफ साइरप है। ये दो जो फॉर्मूला है पूरा कफ का फॉर्मूला है बाहर निकालने का। और जो टर्बुटालिन है वो थोड़ा सा चक्कर प्रोवाइड करता है, यानी कि बच्चों को ज़्यादा मात्रा में ना दे, लेकिन बड़ों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। 7 ml सुबह, 7 ml D4 और 7 ml शाम को। 108 रुपये की ये सिरप आती है और बहुत बेहतरीन इसका रिजल्ट है। आपको फॉर्मुलेशन बता देता हूँ। टर्बुटालिन 1.25 mg पर 5 ml, अम्ब्रोक्सोल एंड गवापेंसिन 15 mg एंड 50 mg पर 5 ml, और बहुत बेहतरीन इसका रिजल्ट है।